हेलो गाइस, मैं पंकज मीणा। और आज अपन एसी वेसी की बात नहीं करने वाले हैं। आज अपन थोड़ा गाड़ी घोड़ों के बारे में बात करेंगे। जैसे कि अपनी क्या है ना, ये गाड़ी है, ये अपनी वैगनार है के सीरीज वाली 2013 मॉडल। तो इसका क्या है ना, जैसे हॉर्न ख़राब हो गया, जैसे कि आवाज़ सुन सकते हो। देखो ये इसका क्या है ना, 2 हॉर्न लगा रखे थे इसमें शायद मिंडा के हैं आई थिंक। अभी देख के खोलेंगे तो पता चलता है मिंडा के ही हैं। बहुत दिन पहले लगवाए थे, 3-4 साल हो गए। तो वो हॉर्न ख़राब हो चुका है, तो अब नए हॉर्न लगवाने सोच रहे हैं। तो क्या दुकान पे पता लिमिटेड पीस मिलते हैं, मैंने कुछ अरेंज करवाया, कहीं से करवाया। तो गाइस ये हॉर्न मैंने मंगाया है मैक्सलिंक का, देख सकते हो। और इसमें लिखा हुआ है लेट्स गो समवेयर। तो चलें फिर इसको लेकर कहीं चलते हैं। इसमें देख सकते हो, पढ़ लो भाई क्या क्या लिखा हुआ है, आपके सामने है। वाटर एंड डस्ट प्रूफ, ये जरूरी है दिखाने की, बाकी चीज़ तो गैस कुछ भी छाप देते हैं। देखते हैं भाई लगा के। मेरे को एक कितने का पड़ा ये, मेरे को भाई 1000 रुपये का हॉर्न पड़ा है। महंगा सस्ता पता नहीं मुझे, जैसा भी है पर पड़ गया जो पड़ गया। इस पर रेट तो वैसे 1416 रुपये की है, पर भाई ये तो मैं MRP तो कुछ भी लिख देते हैं। तो इसको इंस्टॉल करवाते हैं, चलें फिर इसकी आवाज़ सुनवाता हूँ, कि मैंने भी उसकी आवाज़ सुनी नहीं है, खाली मैंने मंगाया है। तो कैरेटा टाइप हॉर्न ही बिल्कुल कह रहे हैं कि सेम टू सेम, मतलब 19-20 का फ़र्क आएगा। मतलब ये 19 तो कैरेटा वाले 20। हॉर्न तो मैं आपको खोल के दिखाया नहीं, जैसे कि ऐसे ओपनिंग होती है, इसकी अनबॉक्स कर देते हैं। तो ये अनबॉक्सिंग होगी। ये इसका हॉर्न है, पन्नी चढ़ी हुई थी, पन्नी में उतार दिया भाई, कहीं सोचे पन्नी नहीं आई। ऐसा कुछ हॉर्न देख लो, दिख जा। हाँ ये रहा, इसमें ब्रांडिंग वो रखी है। ऐसा हॉर्न अंदर छेद है। ये लो पिच हाई पिच पता नहीं, इतना समझ नहीं आ रहा, देखना पड़ेगा कौन से किस पे लिखा हुआ है। हाँ ये 510 है तो हाई पिच होगा, और ये 410 वाला है लो पिच में। हाँ, और इसके अंदर क्या मिलता है, इसके अंदर ये पन्नी मिलती हैं, पन्नी के अंदर एक और पन्नी, और पन्नी के अंदर एक पत्ती और क्लिप वगैरह, तार वगैरह इसको जोड़ने के लिए। और ये इसका वारंटी कार्ड है, देख सकते हो 6 महीने की वारंटी आई है इसके साथ में। तो इसको वापस पैक कर देते हैं, क्योंकि अब डिजाइन इसको लगवाएंगे। तो फिर लगवाने के बाद आपको आवाज़ सुनाई जाएगी। लेट्स। तो गाइस ये रहे अपने हॉर्न, देखो ये लग रहे हैं। एक तो ये रहा, एक वो छुपड़ा हुआ। तो गाड़ी में वायरिंग हो गई है, रिले लगी है, रिले में लगवा दी। जरूरत पैसे रिले लगाने की, तो मैं लगवा दी। तो गाइस फाइनली हॉर्न अपने इंस्टॉल हो चुके हैं। और जो इसमें से हॉर्न निकले थे ना, वो मिंडा के हॉर्न थे। जैसे कि मैं दिखा दूँ आपको, मैं इनको पैक करवा लाया। जैसे ये रखे, ये मिंडा के सिल्वर वाला हॉर्न है। इनकी आवाज़ भी ठीक थी, पर इनमें से ख़राब हो गया था। जो आपको आवाज़ सुनाता हूँ गाड़ी हॉर्न की, जिस टाइम लगाया, देखो आज सुनना। सही बता रहा ना। एक बार बाहर सुनाता हूँ, कोई बार बस में जान दो ना, बस वाला सोचेगा मेरे को दे रहा है आवाज़। ये देखो गाइस, ठीक है ये ना। तो कैसी लगी आवाज़ गाइस, तो मेरे को बताना। बस वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आई तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियोज़। पर